बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स? आप सब ठीक ठाक है ना? अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और शादोबाद रखे। तो जनाब, आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ चिकन ब्रोस्ट। चिकन ब्रोस्ट के लिए हमने 1 किलो चिकन लिया है और ये 4 लेमन का जूस हमने लिया है। 2 टेबल स्पून हमने ये अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और ये हमने क्रिस्पी फ्राई मसाला लिया है। इसकी जगह आप दूसरे मसाले भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने ये मसाला ले लिया है। इसके साथ ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इसमें हम चिकन ऐड करते हैं और ये हम लेमन का जूस ऐड करते हैं। लेमन के जूस की जगह आप दही भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने लेमन का जूस ही लिया है। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है हमने। ये तकरीबन 2.5 स्पून हमारा हो गया है। और ये हम मसाला ऐड करते हैं, क्रिस्पी फ्राई मसाला। और अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा मसाला बीच में रच जाए। आज हम इसको दही के बगैर ही बनाएंगे। चलें, अब ये हमारा हो गया है और अब हम इसको 2 घंटे तकरीबन मैरिनेट करने के लिए रखेंगे। चलें, अब हम इसको रख देते हैं, फ्रिज में रखते हैं हम इसको। चलें, रहमानिर्रहीम। ये हमारा चिकन जो ये मैरिनेट हो गया है, तकरीबन 2 घंटे हो गए हैं इसको। और अब हम इसको 15 मिनट के लिए स्टीम पे रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा गल जाए। अब हम इसको हल्की सी फ्लेम के ऊपर रखेंगे, स्लो फ्लेम के ऊपर। चूल्हा ऑन करते हैं। ये बिल्कुल जो ना स्लो फ्लेम पे रखेंगे और ऊपर से हम इसको कवर कर देंगे। ये देखो, ऊपर से हमने कवर कर दिया और अब 15 मिनट के बाद इसको हम चेक करेंगे। चिकन हमारा स्टीम हो चुका है और अब हम घी कढ़ाई में डालते हैं इसको फ्राई करने के लिए। फ्लेम हम थोड़ी सी तेज़ करेंगे ताकि हमारा घी जल्दी से गर्म हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घी हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसमें चिकन डालते हैं। और ये हमने थोड़ा सा मैदा लिया है, इसके साथ हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने फ्लेम को स्लो कर लिया है। ये स्लो फ्लेम में ही फ्राई होगा। ये चलो, ये ऊपर
खोलते हैं, हम इसको कवर करते हैं। अब हम इसकी साइड चेंज करते हैं। माशाल्लाह ये बहुत अच्छा फ्राई हो रहा है। माशाल्लाह ये देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया ना, कितना अच्छा कलर आ गया। ये देखें, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत अच्छा फ्राई हो रहा है। ये इसकी अभी नहीं सही है, ये वैसे ही अभी। चलिए इसको बाद में निकाल लेंगे हम। ये भी अभी वैसे ही है। पता है ये थोड़ा टाइम लेता है, इसको थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही रखेंगे, बाद में हम चेंज करेंगे। देखिए जी माशाल्लाह हमारा फ्राई हो रहा है। अरे क्या बात है, हंसी रहना तुमने। बस ये चिकन 5 मिनट और मांग रहा है कि मैं अभी नहीं हुआ, मेरा अभी बाहर निकलने को दिल नहीं करता। रोस्ट हमारा हो चुका है तैयार। ये देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा कलर आया है। और अब हम इसको निकाल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ले जनाब हमारा ब्रोस्ट तैयार हो गया है। अगर आपको पसंद आए, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।